निरहुआ के बेटी सपनवा में आती है। दोस्तों हमको ये लग रहा था कि इनके ऊपर गाना क्यों नहीं बना, भाई भोजपुरी इंडस्ट्री इतनी गंदी हो चुकी है तो भाई ये बचे थे, गाना इनके ऊपर बनना चाहिए, तो किसी एक नालायक ने ये गाना गा दिया है। तो दोस्तों भोजपुरी इंडस्ट्री को इतना गंदा कर दिया गया है कि आने वाले समय में अगर ये लोग ऐसे छोड़ दिए गए तो भोजपुरी इंडस्ट्री से सबका नाता टूट जाएगा। भाई क्यों गाते हो तुम लोग यार ये सब गाने, और कोई गाने नहीं हैं आप लोगों को? अगर मिल गया किसी दिन ना, तो जैसे विकास सिंह का हाल हुआ था वैसे हाल तुम लोगों का भी होगा। अभी किसी ने पवन सिंह के बेटी के ऊपर गाना गा दिया, खेसारी के बेटी के ऊपर गाना गा दिया, कुछ भी गा दे रहे हैं लोग यार, निरहुआ के ऊपर गा दे रहे हैं गाना, क्या है भाई ये सब, क्या है? सुधर जाइए इन नालायकों, कुछ तो शर्म करो तुम लोग यार। फिर बाद में कोई बोलता है कि यार वहाँ के लोग जाहिल होते हैं, ऐसे होते हैं, वैसे होते हैं, भोजपुरी गंदी है, ये है, तो बुरा लगता है। क्यों बुरा लगता है भाई? ऐसे समाज में रह रहे हैं आप लोग, उसके बाद ऐसे गाने गाएंगे तो लोग तो बोलेंगे हमको। तो ये सब चीज़ें बंद करके कुछ अच्छा गाना आप लोग निकालिए, सब सुने, सब खुश रहें, मस्त रहें, इन्जॉय करें। ऐसे गाने निकालोगे यार तो लोग गाली देंगे, गाली के सिवा ये मत सोचना कि कोई तारीफ करेगा, बड़ा अच्छा गाना गाया है। कितना भी अच्छा आवाज़ हो, कभी किसी के माँ बहन बेटी के ऊपर गाना गाएंगे ना तो कोई पसंद नहीं करेगा, ठीक है? हाँ ठीक होना चाहिए, ध्यान से, समझदारी से अच्छे गाने गाइए, नहीं तो आप लोग को पता है कि कुछ सनकी लोग भी हैं, कुछ भी करते हैं वो लोग, तो ऐसा मत करिए आप लोग, इन्जॉय करिए, बढ़िया गाना गाइए। फिर मैं एक लड़के का नाम लूँगा, दो भाई हैं अंकुश राजा, फिर मैं उन्हीं की बड़ाई करूँगा कि गाने वैसे गाने चाहिए कि एकदम साफ सुथरा, बहुत प्यारा, बहुत अच्छा गाते हैं। रितेश पांडे जी भी बहुत अच्छा गाना गाते हैं, पवन सिंह जी भी गाते हैं, खेसारी जी भी गाते हैं, गाना सब अच्छा गा रहे हैं, निरहुआ भी गाते हैं, लेकिन जो नए कलाकार आ रहे हैं वो लोग कहते हैं नए कलाकारों को सपोर्ट करो, ऐसे सपोर्ट करेंगे यार? अगर आप ऐसे गाना गाली गाली वाला गाना बनाएंगे तो कौन सपोर्ट करेगा? तो ध्यान से, प्यार से, इज्जत से, सम्मान से आप लोग गाना गाइए, किसी को हानि ना हो, किसी के दिल पे बात ना लगे, आप लोग ऐसा गाना गाइए, एंजॉय करिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।